बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों का सिलसिला शिद्दत पकड़ गया। आज रात और आने वाले 48 घंटों के दौरान मगरबी सिस्टम से शदीद गरज चमक आंधी या भारी मूसलाधार बारिशों की पेशगोई कहाँ पर। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का सिस्टम गुज़िश्ता रोज़ के दौरान मुल्क में दाखिल हो चुका है। सिस्टम के ज़ेर असर की वजह से कल के दौरान खैबर पख्तूनख्वा पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद गरज चमक के साथ बारिश और कहीं कहीं पर यालाबारी देखने को मिली। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाली बलूचिस्तान के भी चंद मकामात पर बारिश हुई। आज भी बारिशों का सिस्टम असरअंदाज होना शुरू हो चुका है। सिस्टम के ज़ेर असर की वजह से खैबर पख्तूनख्वा के मगरबी पट्टी के मुख्तलिफ हिस्सों बालई शुमाली बलूचिस्तान में गरज चमक वाले बादल बन चुके हैं। बाज़ मकामात पर से बारिश की इतलात मौसूल। आज रात और आने वाली 48 घंटों के दौरान मगरबी सिस्टम के ज़ेर असर की वजह से कोयटिया, जौब, पारखान, हरनाई, किला से फिल्ला, डेरा इस्माइल खान, टांक, मकीन, मीरानी शाह, वाना, कोहाट, फाटा, बन्नू, लकी, मरवत, करक, पेशावर, मर्दान, अपर दीर, लोअर दीर, पारा चिन्नार, सोआबी, हंगू, चारसदा, न्यूशोरा, हरीपुर, एबटाबाद, मानसेरा, चारबाग, बालाकोट, लंदी, कोतल, मदीन, कोहिस्तान, मालाकंड, हज़ारा डिवीज़न, सुवात, कालम, आलम जब्बा, दुरूश, चित्राल, नारायण, कागान में मूसलाधार बारिश और यालाबारी का इम्कान। इसके अलावा बखर, लिया, फतेहपुर, सरगोदा, फैसलाबाद, कुंदियान, मियांवाली, तैपोटवार, गुजरात, झेलम, इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी, जौब, किला से फिल्ला, दियामार, अस्तौर, गिजर, स्कर्दू, हंजा, गिलगित, गांचे, शिगर, मुजफ्फराबाद, कोटली, हटिया, बाग, बम्बर, मीरपुर के इलाकों में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। मज़ीद सिंध और बलूचिस्तान और पंजाब के दीगर इलाकों में मौसम शदीद गर्म रहेगा। मज़ीद होगा वही जो अल्लाह ताला चाहेगा। बहुत शुक्रिया।